जैसा कि दोस्तों सभी के घरों के अंदर सीलिंग फैन लगे रहते हैं और उनके अंदर काफ़ी टाइम बाद में एक आवाज़ आने लग जाती है, जैसे चूं चूं की आवाज़, टक टक की आवाज़ उसके अंदर परमानेंटली आने लग जाती है और पंखा थोड़ा धीरे चलने लग जाता है, उसके अंदर थोड़ा जाम चलने लग जाता है। तो आज के इसी वीडियो के अंदर हम इस प्रॉब्लम का सोल्व करेंगे। उसके अंदर क्या होता है कि जो बेरिंग है उसके अंदर ग्रीस सूख जाता है, इसकी वजह से ये आवाज़ आने लग जाती है। तो हम आज इस वीडियो में बेरिंग के अंदर ग्रीस को हमें कैसे रिप्लेस करना है इसकी संपूर्ण जानकारी लेंगे। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन करें और वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। इसके अंदर मैं कुछ आपको इम्पोर्टेंट बातें बताने वाला हूँ। तो देखिए, फ़ैन को हमने खोल लिया है और इसके साथ में हमें इसके कनेक्शन खोलने हैं। इसे खोलने के लिए तो कैपेसिटर को अलग करना है और साथ ही इसके कनेक्टर को हमें अलग कर लेना है। तो दोस्तों, ये कैपेसिटर और कनेक्टर को अलग करने से पहले आपको इसके कनेक्शन को एक बार बारीकी से देख लेना है। अगर आपको कनेक्शन समझ में नहीं आते हैं तो आपको इसका एक फ़ोटो ले लेना है या इसका ऐसा एज इट इज़ डायग्राम बना लेना है, क्योंकि आपको बाद में कनेक्शन करने में काफ़ी दिक्कत आ सकती है। तो इसके लिए आपको इसका एक फ़ोटो खींच लेना है फ़ोन से और उस फ़ोटो को देखकर आप वापस से इसके कनेक्शन कर सकते हैं। या फिर आपके पास में सीरीज बोर्ड है तो आप सीरीज बोर्ड से इसे टेस्ट कर भी लगा सकते हैं। बेटर है आप इसका एक फ़ोटो खींच लें और उस फ़ोटो के अकॉर्डिंग ही आप इसके वापस से कनेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों, आप सीरीज बोर्ड से इसके कनेक्शन कैसे टेस्ट कर सकते हैं इसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है। इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन के अंदर मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो देखिए, इन वायर को हमें अब क्या करना है कि इन वायर्स को हमें इसके ऊपर निकालना है यहाँ पर, तभी हमारा फ़ैन है वो प्रॉपर तरीके से खुल पाएगा। तो एक एक वायर को हम प्रॉपर तरीके से इसे बाहर निकाल लेना है। वायर को ज़्यादा खींचना नहीं है, बिल्कुल इजी वे से इसको बाहर निकालना है। इसका कनेक्शन टूटना नहीं चाहिए, नहीं तो हमारा फ़ैन ख़राब हो सकता है। तो बहुत ही सावधानी से ये कार्य आपको करना है। तो देखिए, हम इस प्रकार से एक वायर को बाहर निकाल लेंगे और बाकी सारे वायर को भी हमें इसी प्रकार से बाहर निकालना है। तो सभी वायर्स को हमने बाहर निकाल लिया है। अब हमें इन फैन को खोलना है। तो ये तीनों स्क्रूज को खोलकर हम फैन को खोल लेते हैं। तो तीनों स्क्रू हमने इसके खोल लिए हैं। अब हम इसे अलग कर लेते हैं ऊपर की कैप को। तो देखिए, फ़ैन हमारा अलग हो गया है। तो देख सकते हैं आप, इसके अंदर ये ग्रीस हमारा बिल्कुल काला पड़ चुका है और सूख गया है। तो इसे हमें रिप्लेस करना है। तो चलिए, अब हम ऊपर की कैप को भी बेरिंग से सीट से इसे अलग कर लेते हैं। तो आपको जो फ़ैन का रोटर है उसके ऊपर मारना है हथौड़ी से, और ये बहुत ही सावधानी से आपको इसे हैमर से मारना है। आपके वायर के इसे नहीं लगना चाहिए, नहीं तो आपका वायर कट सकता है। बहुत ही सावधानी से आपको इसे हटाना है। तो देखिए, दूसरा वाला बेरिंग भी इसके अंदर ग्रीस है, बिल्कुल सूख चुका है, काला पड़ चुका है। तो हम इसे भी रिप्लेस करेंगे। तो देख लेते हैं अब हमारे रोटर के अंदर कोयल का हाल। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि कोयल का हाल बहुत ही ख़राब हो चुका है। कोयल ओवर हीट हो चुकी है। इसके जो कनेक्टर है वो भी हल्का हल्का जल रहा है। तो आपको ऐसी लापरवाही नहीं करनी है। जब भी फैन में आवाज़ आने लगे तो उसके अंदर ग्रीस को रिप्लेस कर देना चाहिए। तो देखिए, जो ये बेरिंग के अंदर सूखा हुआ ग्रीस है उसे हमें टेस्टर की मदद से या ब्रश की मदद से सूखा हुआ ग्रीस को बाहर निकाल लेना है। जो भी ग्रीस है उसे सारा हमें बाहर निकाल लेना है।
दोनों बेरिंग से हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। फिर इसके बाद में हमें क्या करना है कि हमारे पास में डीजल या केरोसिन है, तो केरोसिन से हमें इसे साफ़ करना है। तो हल्का तो हमने टेस्टर से साफ़ कर लिया है, लेकिन बाकी भी अभी इसके अंदर कुछ ग्रीस है, तो उसे हम डीजल से या केरोसिन से इसे साफ़ कर लेंगे बढ़िया से। तो इसके अंदर जो भी सूखा हुआ ग्रीस है वो बाहर निकल जाएगा, और दूसरा जो भी रह भी जाएगा अंदर तो वो थोड़ा गीला हो जाएगा, उसकी वजह से उसके अंदर लुब्रिकेंट लग जाएगा। तो दोनों बेरिंग को बढ़िया से साफ़ कर लेना है। कोई कपड़ा है तो कपड़ा से, अगर आपके पास में कोई हार्ड ब्रूश है तो उससे भी आप साफ़ कर सकते हैं, तो उससे आपका जो बेरिंग है वो और भी बढ़िया से साफ़ हो जाएगा। आपको इस प्रकार से इसे घुमा घुमा कर बढ़िया से साफ़ करना है। इसके अंदर जो भी सूखा हुआ ग्रीस है वो बाहर निकल जाना चाहिए। तो देखिए इसके अंदर से सूखा हुआ ग्रीस सारा बाहर निकल गया है। अब हम जो एक्स्ट्रा ऑयल लगा हुआ है इसके ऊपर, इसको हम हटा लेंगे और इसके अंदर करेंगे नया ग्रीस। दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे मैं जब भी नया वीडियो डालूँगा आपको सबसे पहले मिलेगा, सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें। तो देखिए दोनों बेरिंग हमारे कम्प्लीटली साफ़ हो गए हैं। तो चलिए अब हम इसके अंदर कर लेते हैं नया ग्रीस। तो ग्रीस को आपको इसके अंदर बढ़िया से दबा दबा के भरना है, बेरिंग को घुमा घुमा कर, और इसके अंदर दबा दबा के भरना है पूरे बेरिंग को। दूसरे वाले बेरिंग के अंदर भी सेम इसी प्रकार से हम ग्रीस भरेंगे, उसको भी बढ़िया से दबा दबा कर इसके अंदर ग्रीस भरेंगे और साथ में बेरिंग को घुमाते हुए भी रहेंगे, जिससे जो ग्रीस है वो जो बेरिंग है उसके अंदर सभी पुर्जों के अंदर बढ़िया से फैल जाए। तो बेरिंग को घुमाकर बढ़िया से इसके अंदर ग्रीस करना है। तो देखिए ग्रीस हमारे दोनों बेरिंग के अंदर कम्प्लीटली हो चुका है। तो अब फैन को हम वापस से इसके अंदर फिट करेंगे, रोटर को। तो रोटर को वापस से हम इसे इसके अंदर फिट करते हैं। देखिए रोटर कितना ओवरहीट हुआ है, तो ऐसी लापरवाही हमें नहीं करनी है और टाइम पे इसके अंदर ग्रीस करना है हमें। लेकिन अभी ये हमारा फ़ैन जला हुआ नहीं है, चल रहा है, तो हम इसे बड़ी सावधानी से इसके अंदर से फिट करेंगे वापस से। तो जो हमारी ऊपर की सीट है फ़ैन की, उसको हम इसके अंदर वापस से फिट कर देते हैं।
आपको उसे खोलने और फिट करने में काफ़ी सावधानी रखनी है, क्योंकि कोयल है, कोयल का वायर कोई भी इधर उधर नहीं होना चाहिए। दूसरा, इसके अंदर जब फैन हीट हो जाता है तो जो इसके अंदर लेदर पेपर लगा रहता है, इंसुलेशन पेपर, वो क्या होता है, हार्ड होकर सूख जाता है। तो आप उसके हैमर की लगाते हैं या हैमर की मारते हैं तो वो पेपर टूट टूट कर नीचे बिखरने लग जाता है और आपका जो फ़ैन है वो इसकी बॉडी से अर्थ हो जाता है, मतलब बॉडी से टच हो जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, आपको इसके अंदर बहुत ही सावधानी से काम करना है और धीरे धीरे से हथौड़ी से मारना है। तो देखिए, इसको फ़ैन को कर लेते हैं हम इसके अंदर फिक्स। तो बड़ी सावधानी से इसे फिक्स करना है, बहुत ही ईजी वे से हो जाएगा ये। तो फ़ैन हमारा फिक्स हो गया है कम्प्लीटली। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर रहता है तो आप हल्की हैमर से चोट लगाकर सेट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसके लगा लेते हैं तीनों स्क्रू वापस से। दोस्तों, इस स्क्रू ड्राइवर का आप वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसका वीडियो देख सकते हैं कि ये कितना पावरफुल है और क्या क्या काम करता है। तो देखिए, फ़ैन हमारा कम्प्लीटली हो चुका है डन, और हमने इसको फिट कर दिया है और ओके से ये घूम रहा है। तो चलिए अब हम इसके कनेक्शन करेंगे वापस से। तो जो ये वायर हमने नीचे वाले होल से बाहर निकाले थे उसको हमें वापस से नीचे वाले होल के अंदर निकालने हैं। तो इन वायर्स को हम बड़ी सावधानी से वापस नीचे की ओर निकालेंगे। तो देखिए, सभी वायर को हमने वापस से नीचे की ओर निकाल दिए हैं। अब हम इसके अंदर करते हैं कनेक्टर को कनेक्ट। जैसा हमने कनेक्टर को खोला था सेम उसी प्रकार से हमें वापस लगाना है, और जैसे हमने इसके कनेक्शन खोले थे सेम उसी प्रकार से हमें इसके कनेक्शन लगाने हैं। तो कनेक्शन के लिए अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आपने जो फ़ोटो खींचा था उस फ़ोटो के अकॉर्डिंग आप इसके कनेक्शन कर सकते हैं। अगर आप फिर भी और देखना चाहते हैं इसका कि भाई इसको सीरीज टेस्ट लैम्प से कैसे टेस्ट किया जाता है, तो इसके लिए मैं एक वीडियो बनाया है, तो आप वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। उसके अंदर सीरीज टेस्ट लैम्प से कैसे फ़ैन के कनेक्शन को चेक करना है, कौन सा कॉमन वायर है, कौन सा कोयल का वायर है, तो उसका A to Z डिटेल आपको उस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। उससे आप फ़ैन का कनेक्शन कर सकते हैं। तो जैसा कि हमने इसके कनेक्शन खोले थे वैसा का वैसा सेम कनेक्शन हम इस कनेक्टर के अंदर वापस से कर देंगे। सेम कनेक्शन करने हैं हमें कैपेसिटर के। अगर आप कनेक्शन कैपेसिटर के उल्टे करते हैं तो आपका जो फ़ैन है वो थोड़ा उल्टा चलेगा और आपको हवा नीचे नहीं मिल पाएगी। तो इसके लिए आपको वापस से कैपेसिटर के जो कनेक्शन है उनको बदलना पड़ेगा। तो कैपेसिटर के कनेक्शन हमारे हो गए हैं। अब हम जो कॉमन वायर है, न्यूट्रल वायर, उसको कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों, सेम प्रकार से हमने इसके कनेक्शन कर दिए हैं। अब हम इसे चलाकर टेस्ट करेंगे कि हमारा पंखा आवाज़ कर रहा है या ओके प्रॉपर तरीके से चल रहा है या नहीं। तो देखिए, अभी तो ये प्रॉपर तरीके से घूम रहा है, बहुत ही इजी तरीके से।
तो दोस्तों देखिए, ये है हमारे पास में सीरीज बोर्ड। तो सीरीज बोर्ड बनाने के लिए मैं एक वीडियो बनाया है। ये सीरीज बोर्ड मैंने कैसे बनाया है तो इसका वीडियो आप ऊपर आई बटन में से जाकर देख सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक है, वहाँ से भी आप इसे देख सकते हैं। इसके अंदर हमने वोल्ट मीटर और वाट मीटर, एम्पेयर मीटर और यूनिट नापने के लिए मल्टीपर्पज़ एक मीटर लगाया है। इसके कनेक्शन कैसे होते हैं सीरीज बोर्ड के अंदर, तो इसके संपूर्ण जानकारी आपको उस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। तो वीडियो को जाकर ज़रूर देखिएगा आप। और तो चलिए अब हम इसको फ़ैन को चलाकर देख लेते हैं। तो इस फ़ैन को हम सीरीज के साथ ही चलाकर चेक करेंगे। तो देखिए, फ़ैन हमारा कम्प्लीटली ओके है और कंप्लीट रन कर रहा है। तो ये सीरीज के साथ चल रहा है तो थोड़ा स्लो चल रहा है। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।